बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत-ए-हाल के मुताबिक मुल्क भर में खुश्क मौसम और शदीद गर्मी का सिलसिला जारी। बहुत सारे इलाकों के दर्जा हरारत 45 ता 49 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड होते हुए, तहम नाज़रीन इसी दौरान आने वाले 48 से 72 घंटों में आज रात से 17, 18, 19 मई के दौरान कमज़ोर मगरबी सिलसिले और कुछ लोकल डेवलपमेंट के ज़ेर असर कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क के बालाई मगरबी इलाकों में कहीं कहीं, जबकि सुबह पंजाब और सुबह सिंध के सिर्फ कुछ इलाकों में भी गरज चमक, बारिश, आंधी और ज़ालाबारी का इम्कान। तहम इस सिलसिले का मुल्क भर में जारी शदीद गर्मी पर कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि 21-22 मई से मुल्क के बहुत सारे इलाकों के दर्जा हरारत 46 ता 52 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड होने का इम्कान। तहम नाज़रीन गर्मी की इन शदीद लहरों के फ़ौरन बाद मई के आखिर या फिर ज़्यादा से ज़्यादा जून के पहले हफ्ते के दौरान मुल्क के बहुत सारे इलाकों में ज़बरदस्त प्री मानसून बारिशों का इम्कान बनते हुए, तफसीलात के मुताबिक आने वाले 48 से 72 घंटों में कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, पेशावर, बनोकुहाट, डेरा इस्माइल खान, मर्दान, सबाबी, हरीपुर, दीर, चतराल, सवात, कोहस्तान, वज़ीरिस्तान समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा में कहीं कहीं, कोयटा, नोकुंडी, दालबंदीन, चागी, कल्लात, चमन पशीन, किला सैफुल्ला समेत सुबह बलूचिस्तान के शमाल मगरबी इलाकों में और मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, अटक, झेलम, चकवाल, मियांवाली, सरगोदा, फैसलाबाद, डीजी खान और बहावलपुर डिवीजन समेत सुबह पंजाब के सिर्फ चंद एक इलाकों में, जबकि नवाबशाह और हैदराबाद डिवीजन समेत सुबह सिंध के चंद एक इलाकों में भी बारिश, आंधी, गरज चमक और ज़ालाबारी का इम्कान। किसान शहरी नोट फरमा लें, सुबह पंजाब और सुबह सिंध के ज़्यादातर इलाकों में फ़िलहाल किसी खातिर खा बारिश का इम्कान नहीं। मौसम खुश्क और शदीद गर्म ही रहेगा।